आज मम्मी घर की सफाई करेगी, पूरा पूरा कोना कोना छान मारेगी। तभी मम्मी को एक बड़ा सा पॉइंटिंग मिला। बेटी देखा उसके पीछे बहुत सारे पैसे हैं। इसे छुपाने के लिए बेटी ने क्या किया देखने के लिए पहले। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में यह वाला इमोजी सेंड करता है। बेटी समझ गया, ये पैसा पापा का है, पापा ने छुपा के रखा है। ये पेंटिंग पापा को देखकर मम्मी को बोली, मुझे पता है बाबा कहाँ पर पैसा छुपा के रखता है। इस दरवाजे को खोल कर दिखा छोटा सा पैसा। इस तरह बेटी ने मम्मी को उल्लू बनाया।